एक पैरट ने अपने पंख नोचकर आदमी के बालों में रख दिए क्योंकि वो उसे थैंक यू एंड प्यार दिखाना चाहता था। इस पैरट को इसके रियल ओनर ने छोड़ दिया था क्योंकि इसके पंख नहीं उग रहे थे। जब आदमी ने इसे पाया तो ये पैरट काफी ज्यादा उदास था और उसने अपने ज्यादातर पंख नोच लिए थे, पर इस आदमी ने इसे नहीं छोड़ा। 6 महीने की देखभाल के बाद पैरट के पंख वापस आ गए। इस आदमी ने इस तोते को बहुत ज्यादा प्यार दिया, उसके लिए खास कमरा और मिनी जिम भी बनाया ताकि वो मजबूत रहे। उस तोते की देखभाली के लिए उस आदमी ने लंबी छुट्टी भी ली, उसे नहलाया, आराम दिया, सजाया और खिलौने भी खरीदे। धीरे धीरे वो तोता आराम से रहने लगा और उस आदमी पर ट्रस्ट भी करने लगा और तोता उसे अपनी चोंच छूने देता और अक्सर हाथ पर लेट जाता था। आदमी ने देखा तोता खुशी और आराम से डांस भी करता था। उसने तोते को एक वीडियो दिखाई और सरप्राइजिंगली तोता वो वीडियो देखकर उस बीट पर डांस करने लगा। फिर एक दिन उस आदमी ने धीरे से उसके पंख खींचे। तोते ने सोचा कि आदमी को शायद उसके पंख बहुत पसंद है और